तुम्हें साइकिल को ठीक करवाना है तो ये पूजा लगेगा। ये पूजा के सामान शहर से जाकर तुम्हें और लाना पड़ेगा। क्या बताइए, आप हमारे 10 दिन से साइकिल की रिपेयरिंग कर रहे हैं। आपके पूरा गांव में आप कैसे रिपेयरिंग करने वाले? आप क्या ऐसा मिस्त्री कोई नहीं है, हमेशा आपकी के वजह हम साइकिल रिपेयरिंग करा रहे हैं। इस बार तो आप हद ही पार कर दी। बार हमें शहर भेजे इस पूजा का सामान लेकर, आपने सामान पर पास में क्यों नहीं लगे रखते साइकिल को पूरा? मेरा बात पहले समझो। आप हमारा खाली मिस्त्री हो, साइकिल मिस्त्री हो। कोनो हमको दुकान खोल के उतने पैसा नहीं है, इसमें दुकान खोल के रह गए। व्यक्ति जहाँ हमें बुलाता वहीं हम चले आते हैं। आपने बुलाए यहाँ पर अपने घर पे तो घर पे हम बना दे। साइकिल का सामान खराब निकलेगा तो सामान तो लाना ही पड़ेगा। हम एक एक करके साइकिल को खोल ले, हम थोड़ी सब साइकिल को खोल दिए। सामान तो लाना ही। पूजा दे रहे इसी को दूसरा शहर से नया खरीद के ले आओ, ये खराब हो गया है, जाओ। कहना हमें यही है, जो आप एक एक पूजा एक एक सामान का सभी साइकिल को एक एक खोलो, जो सामान लगा वो एक ही बार में दिया, हमें एक ही बार में खरीद के लिए। हमें बार बार चक्कर क्यों लगा रहे हैं? राहुल भाई आइए। राहुल भाई क्या हाल है, कैसा चल रहा है अभी? बस अखिलेशी हाल क्या है? तो कल में तुम कहे थे हमको कल तक साइकिल ठीक हो जाएगा। अभी तो मोदी जी आपका साइकिल की रिपेयरिंग कर रहा है, आप क्या कह रहे हैं? तो हम क्या करेंगे, मोदी जी ने कहे थे 2 ही दिन में साइकिल को रिपेयरिंग कर देंगे। अभी तो 10 दिन हो गया, ये साइकिल की रिपेयरिंग नहीं हो पाया। जी ये बात सही ने आपने कहे थे सर अखिलेश के 2 ही दिन में कर देंगे, 10 दिन पड़ने वाला है। अभी ले साइकिल रिपेयर से पहले तो तुम बोलो मत, इसका अखिलेश के साथ हम बात करेंगे। अखिलेश से, अखिलेश के साइकिल में सब पुर्जा खराब ही है तो हम क्या करें? सामान ले ही के नहीं आ रहा, तुम चल करके बदलना ही पड़ेगा। तुम्हें ज्यादा जरूरत है तो जाओ अखिलेश के साथ, सर अखिलेश के साथ नया पाठ का पूजा लेकर चलिए आना। मोदी जी सही कह रहे हैं, इसमें हमारे साथ जाने वाले थे साथ में, तो चलो हम 2-4 पूजा के सामान शहर से ले चलाएंगे बस से। इस भाई कौन जाएगा बस से? बस से साल की तुम्हारा सही रहता तो साल की से जाते फ्री में। और वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।